हे गाइस, तो मैंने नायका फैशन से एक ब्लैक कलर का ब्लेज़र मंगाया था, लेकिन मुझे बदले में मिला है ये कोड सेट। ये तो उससे ज़्यादा कीमती वाला है, ज़्यादा प्राइस का है। मैंने नायका में इसको चेक किया है, पर मुझे उतना अच्छा नहीं लगा क्योंकि इसका प्रिंट वगैरह जो है बिल्कुल भी मुझे अच्छा नहीं लगा। जो क्वालिटी वगैरह सही था, लेकिन मुझे इसका प्रिंट वगैरह ऐसा मेरे स्टाइल का नहीं है ये, तो मुझे बिल्कुल ही और ये मेरे साइज़ का भी नहीं था, सो मैंने इसको रिटर्न कर दिया। ये मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लगा था। आपको कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, और मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिए। थैंक यू।